दोस्तों, बकरी पालन एक लाभदायक बिजनेस है, लेकिन कोई भी बिजनेस जिसको करने नहीं आया उसके लिए तो ये खतरनाक हो जाता है। और लोग कहते हैं कि बकरी पालन नुकसान का कारण है, नुकसान वाला बिजनेस है, क्योंकि उनको करने नहीं आया। बहुत सारी चीज़ों को जानना होता है, छोटी सी वीडियो में हम लोग एक्सप्लेन उस चीज़ों को नहीं कर पाते हैं। आपको अगर लगता है कि हमें बकरी पालन के बारे में गहराई से जानना है तो अब आके ट्रेनिंग लें। और ट्रेनिंग हमने बिल्कुल फ्री कर दिया है, मात्र 1000 रुपया में 5 दिन का ट्रेनिंग आप मेरे पास से ले सकते हैं। और 1000 रुपया तो वैसे भी कहीं भी आप जाते हैं तो खर्च आपके हो जाते हैं, तो 1000 रुपया दे के यहाँ 1000 रुपया इसलिए कि अपना भी कुछ खर्च हो जाता है। और आके ट्रेनिंग लें और ट्रेनिंग के बाद फैसला लें कि बकरी पालन में